आजिकली मार्केट रे विभिन्न प्रकार कप सिरप मिलूँ कौन सबू कप सिरप खराब एक्चुअली कौन है एमपी आउ राजस्थान रे किछि पिलांकर डेथ हो जाए किछि पर्टिकुलर ब्रांड रो कप सिरप आउ आंटी कोल्ड सिरप पीकी जो थी कि डाइइथिलिन ग्लाइकल नामक गोटे केमिकल मिलला जहाँकि आप गूगल करी देखिपारे जोटा कि हेल्थ पाई बहुत खराब ह्यूमन कंजम्पशन पाई सुइटेबल ही नुहे पिलांको कप सिरप दियनी कप सिरप रे विष अच्छी ये बहुत न्यूज आपन लास्ट किछि दिन हैला शुणुवे इवेन ओडिशार बरगड़ डिस्ट्रिक्ट रु मध्य सिमिलर कप सिरप आउ आंटी कोल्ड सिरप जबत कराई गवर्नमेंट द्वारा यहाँ पर ओडिशा रे बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कौनसी भी आंटीबायोटिक आंटी कोल्ड कप सिरप सेल उपर टिके कटकणा चली एबे आपणकर कौन करबा उचित प्रथमतः कौन भी मेडिसिन किनिबा पूर्वर तार लेबल स्टिकर आउ कंपोजिशन भल से पढ़ंतु 5 वर्ष किंबा ताठू कम वर्षर पिलांको कौन भी थंडा काश ज्वर सिम्पटम्स देखागले डाक्तर बिना परामर्श कौन मेडिसिन किणतु नहीं।